जनवरी में ये पेंगुइन, फेब में ये बंदर और मार्च में ये 7 कुत्ते। ये वीडियो सबने देखी और एक पैटर्न नोटिस किया। जब से ये साल शुरू हुआ है, हर महीने एक जानवर आके हमें बेसिक लाइफ लेसन्स दे जाता है। जनवरी के उस पेंगुइन ने हमें अपनी प्रॉब्लम से दूर चले जाना सिखाया। फरवरी में उस बंदर ने हमें दोस्ती की एक नई मिसाल दी और मार्च में उन 7 कुत्तों ने हमें सिखाया कि मुश्किल वक्त में भी साथ कैसे रहना है। हर महीने एक जानवर हमें वो बेसिक लाइफ लेसन्स दे रहा है जो शायद हम इंसान ही भूल रहे हैं। पर असलियत तो ये है, चाहे पूरी चीज सिर्फ एक कोइंसिडेंस हो, अभी के टाइम पे ऐसी वीडियोस हमें होप जरूर देती हैं। और अप्रैल बस शुरू होने ही वाला है। आपके हिसाब से अगला टीचर कौन रहेगा? कमेंट्स में अपनी थ्योरीज बताओ और ऐसी वीडियोस डेली चाहिए तो फॉलो कर लो।